अच्छा एक और क्वेश्चन है कि आपने सूरत तलाक का रेफरेंस दिया और आपने काफ़ी वीडियोस में इंटरगैलेक्टिक एलियंस अदर स्पीशीज़ की बात की है और आपने कहा है कि सूरत तलाक में सात आसमान बनाए जिसकी इंटरपटेशन ये है और वैसी ही जमी और ज़मीनें बनाई ठीक है इसका मतलब है कि और मखलूक़ात भी हैं वो एक और एक आयत का रेफरेंस आप देते हैं और मखलूक़ात भी हैं और जानवर भी हैं तो लेकिन हमारा ये है कि रसूल सल आलमीन है और उनको तमाम जहानों के लिए भेजा है तो फिर किस तरीके से उन तक पैगाम किस तरीके से पहुंचा ये कैसे पॉसिबल है ये काफ़ी कंफ्यूजन है और इसके बड़े मल्टीपल क्वेश्चन इसके आए तो आप क्या पूछेंगे ऐसा कुछ है ये ये बताया जाए मैं ये पूछना चाह रहा हूँ इसको अमरीकन साल किस तरह करते हैं कि रसूल है सल्हम को तो इस दुनिया में भेजा है और अगर बाकी मखलूक है दूसरी जगहों पर दूसरी जगहों पर तो वो उनके पैगाम पर रसूल सल्हल है यानी हम क्योंकि हम शरीत को अगर देखते हैं तो वो तो इस दुनिया के लिए हमारी मखलूक़ जिन और इंसानों के लिए है अच्छा ठीक है तो बाकी जो मखलूकत है क्या उनका पैगम्बर कोई और है और मैं आपको इसके जरा पिक्चर पूरी तरीके से दिखा दूँ फिर आप क्योंकि तो कुछ ऐसी बातें जिनका इंसानी सतह पर कुछ जवाब है नहीं अलबा उसके हिंट्स हैं सबसे पहले तो ये बात समझ लें कि सूर्य तलाक की फायद की वजह से ये तो पता चल गया आखिरी आज की वजह से जब अल्लाह तौ ने कहा ना कि आसमान बनाए और फिर जमीन बनाई और मिसला हुन्ना मिसला हुन्ना का मतलब है बिल्कुल उन्हीं की मिसाल से जो किन किन की मिसाल से आसमानों की मिसाल की जमीनें बनाई ठीक है सो हर आसमान की अपनी जमीने या अपनी अर्ध की जैसे हमारे सोलर सिस्टम में हमें प्लान नजर आते हैं ये सब सब अर्ध सो जब आ, आ, ये सब के सब आसमानों में जमीने बनाई तो ये बात कहना अल्ला कि अल्लाह के नबीम जो है रहमतमीन है तो उन सबको भी कोई क्योंकि क्वेश्चन भी पूछा गया था कि क्या वो मखलूकत कोई ऐसी हैं जिनकी कोई अकल है या कोई तो अल्लाह ताला ने जो सुने बनी सराइल की आयत ने बताया ना कि हमने आदम को कसीर मखलूक के ऊपर फजीलत अदा की तो कसीर का मतलब है कि सबके ऊपर फसीलत अदा नहीं की तो इसका मतलब तो यह कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमसे भी बेहतर साथ ही अल्लाह ताला ने एक और जगह पे दाबा का लफ इस्तेमाल किया कि ऐसी मखलूक बनाई में और सीधा वो इस्तेमाल किया जो कि सिर्फ अकल मखलूक के लिए ही इस्तेमाल हो सकता है तो वो अकल वाली ही है सो so, दिस इन सब कोई इकट्ठा करके लिए तो आपको पता चल जाता है कि हर आसमान के अंदर मखलूकत हैं कुछ हमसे बेहतर भी हैं ज्यादातर से हम बेहतर हैं सोचती हैं बिल्कुल सोच सकती हैं कुछ ऐसी है जो आ, सोच भी सकती हैं उनके बिलीफ हैं उनकी कोई आ, पूरे की पूरी एक लाइफ है जो कि आ, सही गलत के बीच में उनको उनको इंतख्य करना है आ, और हमसे बेहतर कर रही हैं वो कुछ और कुछ नहीं भी कर रही ज़्यादातर नहीं कर रही सो so, ये ये तो कम्प्लीट पिक्चर नज़र आ रहा है पुरानी पाक इन सारी आलात को देख के अब जहाँ सवाल के नबीलाम जो है वो रहमतमीन तमाम आलमीन के ऊपर जो है वो वह नबीलाम की बहुत हुई तो नबा की हदीस मैं यहाँ पे कोट कर दूँ कि आय की तफसर साहबा ने पूछी साहबा ने तो अब्दुल्ला बिन नबा ने कहा कि अगर मैं तुम्हें तफसी बताई ना तो तुम ही हो जाओगे इतनी एक्सट्रॉडनरी बात है ये कि तुम्हारा शायद जहन इसको काबू में ना ला सके और वो तुम समझो कि ये तो बात में मानता ही और नहीं मानता तो फिर हो जाएगा फिर अब्दुल्ला बिन नबाज़ की यीसा है इसी के ऊपर कि जितनी भी जमीनी है फिर उतना ही मोहम्मद उतना ही आदम ये ऐसे ही समझ लो कि दिस इज वेयर दिस प्रॉफिट्स आर कीप ऑन गिविंग द मैसेज वो कैसे हो रहा है वो किसी और वीडियो में हम करेंगे क्योंकि वो साइंस का पूरा का पूरा सेक्शन इससे एक एंगल पता चल रहा है कि ये सारा का सारा मामला किस तरीके से हो रहा है क्योंकि एक बात असुर तो की वजह से हमें मिल गई कि अल्लाह ताला ने कहा कि मैं इस जमीन के आसमान को जो हमारी जो जमीन है इसके आसमान को एक सौ चार आयत में आ गलन मैं लपेट लूंगा इसका मतलब बाकी के आसमानों के ऊपर क्या पता आलम क्या पता वो क्यामत का और वाला प्रोसेस हो ही ना तो बाकी के आसमानों की जमीन के ऊपर अगर क्यामत नहीं आनी ऐसे करते हैं एक सिनेरियो वैसा तो फिर वहां पर कोई और ही मामला है क्या जरूरत है अंबिया की कि नहीं अगर है तो फिर किस बात की जरूरत है अगर नहीं है तो क्यों जरूरत नहीं है ये वाले जवाब जो है ना ये अल्लाह और उसको रसूल दे सकते हैं क्योंकि हमें जो है ना इस दुनिया के अंदर अपने मामला और अपना दीन जो है ना वो वो सब पूरा करना है मगर समझ के लिए बात आपको नक्शा तस्वीर पूरी होनी चाहिए आपके पास और इस तस्वीर के अंदर जब मेराज की हदीस आती है तो वहां से एक हिंट जरूर मिल जाता है कि हर आसमान पर अलग अलग अंबिया पाए गए अब उन आसमानों पर तो क्या मत नहीं, नहीं तो वहां पर हम बह क्या करें so, वहां से अब्दुल्ला बिन अब्बास की वो हदीस जो है ना वो बार बार एक रोशनी दिखाती है कि वहां पर भी प्रोसेस कुछ चल रहे हैं जिनके लिए हम ब्याह की शायद जरूरत पड़ती हो सो आई आई क्वाइट फ्रेंकली दिस इज मैं साइंटिफिक आकर आपको है और फिर बताऊं दुनिया के अंदर ऐसी बिलीफ कहां से आ गई जो कि दुनिया में पुराने मजाब के अंदर पाई जाती हैं कि जो सातों आसमान के अंदर अलग अलग सिस्टम को कैसे देखते हैं विल डू अ सेशन ऑन दैट बिकॉज एक नहीं है बहुत सारे ऐसे डॉक्टर हमारे पास अब जिससे क्लियरली नजर आ रहा है कि ये सात आसमान का कॉन्सेप्ट सिर्फ इस्लाम से नहीं आया ये बाकी के अंबिया जो पहले आते रहे हैं, वो भी अपनी अपनी कॉमों को देते रहे हैं। इन्होंने भी अपने अंबिया को बिगाड़ के खुदा बना लिया और फिर उसकी जो डॉक्टर की म्यूटेशन करते करते पता नहीं क्या से क्या बना दिया मगर बेसिस बड़ी कॉमन है साउथ अमेरिकन सिविलाइजेशन के अंदर भी इंडियन सिविलाइजेशन के अंदर भी ग्रीक के अंदर भी ग्रीक तो बहुत एक्सटेंसिव डिटेल में जाते हैं इसके और मैसेपटेमियम के अंदर भी ये सारी की सारी जो सिविलाइजेशन थे इनके जो अलूम थे उनके अंदर कॉमन चीज़ें क्यों इतनी आ रही इनका तो कोई लिंक ही नहीं था आपस में सो so, ये सारा कुछ अगर हम इस्लाम के स्टेंसिल के ऊपर से गुजारें और जो कुछ बच जाए तो उसको सही माने तो पता चल जाता कि इनके पास भी कोई ना कोई ऐसे अम्बिया आए हैं और वो उनको तालीमत देते रहें जिससे पता चलता है कि बाकी के आसमानों के अंदर भी अम्बिया का प्रेजेंस जो है वो पॉसिबल है और वहां पर यह काम चल सकता है क्योंकि तो कुरान पाक ने खुद बता दिया कि ऐसी मखलूक हैं जो कि आकिल हैं तो एज ए मुस्लिम वी नो के कायनात के जो ये तमाम तर मामला ख़त्म होने के बाद जब अल्लाह ताला के नबीम को टॉप ने देना है मकामी महमूद का तो बाकी के जितनी भी मखलूक हैं वो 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 आकिल हो या ना हो सबकी सब भी सब नीचे हैं तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला के नबीम जो है उनकी uh, जो मेट्रिक्स है वो हमें क्लियर है अब उनका काम है कि नहीं वहाँ पर पे जाके पैगम्बर का जो काम दुनिया में हदायत का होता है वहाँ की दुनिया में भी हदायत हो रही है ज़मीनों में वी नो नो दैट क्योंकि हजत मूसरा से पहले जो कौम या अल्लाह के सलाम से पहले जो कौमे आ, जो, जो इंसान फौत हो गए उनका टेस्ट अल्लाह के सलाम की बोसत के ऊपर तो नहीं है उनका तो अपना टेस्ट है तो, तो क्या वो हमसे कमतर हो गए बिल्कुल भी नहीं वो तो अपने अपने मेट्रिक्स के ऊपर टेस्ट किए जाएंगे कि वो खुद अपने जितनी भी तालीम उनको दी गई उसके ऊपर वो कितना पूरा उतरे तो बाकी की जमीनों के अंदर भी हम इसी तरीके से सब जगहों को इकट्ठा करके वाबी वसलम की जो है ना वो प्लेसमेंट देख सकते हैं कि बाकी की कोई भी ऐसी मखलूक नहीं जितनी मर्जी आखिल हो तो उनमें से एक बंदा इस लेवल तक अचीव कर ले अल्लाह की रबत अपने मिशन की कंप्लीशन को और आ, जो है कायनात के ऊपर इतना बड़ा इम्पैक्ट आया हो सो so, जैसे हम लिखते हैं ना मेरा एक प्रोफेसर थे वो मुझे बताते थे अरब के थे तो कहते थे यार अगर हम हिस्ट्री के ना पिछले दस हज़ार की हिस्ट्री के मोस्ट सक्सेसफुल इन्फ्लुंशियल इंफ, मैन देखें जिन्होंने दुनिया के लिए बहुत काम किया तो हम क्यों नहीं ये भी देख सकते कि कायनात के कायनात के, के मोस्ट इन्फ्लुशियल जो मखलूक हैं क्रिएशन ऑफ अल्लाह वो क्या है तो अगर हम वो ये किताब लिखी जिसमें कायनात के तमाम तर तरजी अक़ल लोगों की लिस्ट आई

जो है वो जैसे मैं में बाकी के अंबिया मिले हमें तो नहीं पता कितना के लिए मिले क्या क्या बातें हुई क्या क्या काम हुए तो क्या पता बाकी के अंबिया भी इसी तरीके से इंटरेक्टिव जो है मेट्रिक्स के अंदर हूँ so, इस बिग पॉसिबिलिटी मुस्लिम शुड नो द होल पिक्चर ताकि अल्लाह तला की पढ़ाई हमारे अंदर बार बार ये कलाम हो जाती है कि हम इतनी सी स्यारे के अंदर बैठ के दस गलियों की टोटल हमारी औकात है और कायनात के ऊपर और अल्लाह के ऊपर मफसूजें लगाते हैं कि अल्लाह है ही नहीं या अल्लाह है तो बस मेरे साथ जुल्म हो रहा है जिस तरह के भी हमने गुनाह भी अपनी एक बहाने और जस्टिफिकेशन रखी हुई सो इस It's a very good question. That's why I had to open up our canvas a little more so that you could understand how all this works inside our Muslim mind, inshallah.